अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है व्यूअर्स, आप सब लोग ठीक ठाक हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आपसे इस तरह से बात करके बड़ी खुशी होती है, लगता है जैसे आप सामने ही बैठे हों। तो व्यूअर्स, इससे पहले कि मैं अपना टॉपिक शुरू करूँ तो मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। तो व्यूअर्स, आज का मेरा टॉपिक है चिकन नगेट्स। तो ये देखिए, मैंने ये चॉपर ली है, इसके अंदर मैंने कीमा अभी किया है चिकन का, तो अभी दोबारा इसको डालना है। तो अब मैं ये इसमें एक प्याज डाल रही हूँ। ये एक छोटी प्याज है, ये देखिए एक छोटी प्याज है। ये आपको शायद दिखाना मकसूद था कि इतनी प्याज आपने लेनी है। और ये मेरे पास 2 स्लाइसेस हैं। ये मेरे पास 2 ब्रेड के स्लाइसेस हैं। इनको इसमें डाल के तो हम इसको चॉप करेंगे। तो साथ में थोड़ा सा कीमा भी ऐड कर लेते हैं ताकि वो अच्छे तरीके से चॉप हो जाए। तो ये देखिए, ये मेरे पास कीमा है। ये मेरे पास कीमा है तकरीबन 700 ग्राम, 700-750 ग्राम कीमा है। तो इसको इसमें से अभी मैं थोड़ा सा ही डालती हूँ ताकि ये ब्रेड और वो अच्छी तरीके से चॉप हो जाए। अच्छा जी, अब मैं इसमें ये कुछ किसी हद तक चॉप हो गया वो पहले वाला, और अब मैं इसके अंदर ये बाकी का कीमा भी ऐड कर लूँगी और इसके अंदर बाकी जो चीज़ें हैं सारी की सारी मैं इसके अंदर ऐड करती हूँ। तो ये देखिए, ये मेरे पास 2 टीस्पून जो है ये कॉर्नफ्लोर है, ये मैं इसमें डाल दूँगी। और ये 1.5 टीस्पून जो है ये ब्लैक एंड वाइट पेपर है, वो मैं इसमें डाल दूँगी। और ये मेरे पास 1/2 टीस्पून जो है ये रेड चिल्ली पाउडर है। और ये मेरे पास ये देखिए, ये जिंजर पाउडर है, 2 पिंच है। और ये 1 पिंच जो है ये बेकिंग सोडा है, ये इसमें डाल दिया। और ये 1/2 टीस्पून जो है ये शुगर है, ये डाल दी। और ये मेरे पास 1 टीस्पून फुल जो है ये नमक है, ये डाल दिया। और ये 1 टेबल स्पून, 1 लेमन जूस है, टेबल स्पून तो खुद ही बन नहीं जाता है ये। और ये मेरे पास 2 टेबल स्पून जो है ये कुकिंग ऑयल है, ये भी इसमें डाल दिया। और ये मेरे पास 1 टेबल स्पून जो है ये सोया सॉस है, ये भी इसमें डाल दिया। और ये है एक अंडा है, ये इसको हम हाफ डालेंगे, ये सारा नहीं डालना, ये हाफ अंडा इसमें डाल दिया। और इसमें अब ये थोड़ा सा है ये चिल्ली गार्लिक सॉस है, ये तकरीबन 1-1.5 टेबल स्पून के करीब हम डाल देंगे, 2 टेबल स्पून ये थोड़ी सी हमने इसमें ऐड कर दी है। और अब इसमें ये 1 टीस्पून जो है ये जाएगा इसमें मस्टर्ड पाउडर। अब ये जाएगा तकरीबन 2 टीस्पून, शायद मैंने आपको 1 टीस्पून बताया या 1.5 बताया पहले, ये गलती से, ये 2 टीस्पून जाएगा। अब हम इसको चॉप करेंगे। ये देखिए, ये हमारा कीमा जो है ये अच्छी तरह से ब्लेंड हो गया है हर चीज़ के साथ। तो अब हम इसको इसमें से निकाल लेंगे और इसके अब हम नगेट्स बनाएंगे। अब हमें नगेट्स के लिए कुछ ब्रेड क्रम्स भी चाहिए, तो अब हम पहले इसी चॉपर में कुछ ब्रेड क्रम्स बना लेते हैं। ये घर की बनी हुई ब्रेड क्रम्स जो है वही सही रहती हैं, बाज़ार में तो पता नहीं क्या वो गंदमंद हमें पीस के तो दे देते हैं। अब हम इसको चॉप कर लेते हैं। लीजिए, हमारी ब्रेड क्रम्स जो हैं ये रेडी हो गई हैं। अब हम पहले उनको शेप देते हैं नगेट्स को, फिर उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। अब हम ये हाथ को थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसके बाद हम ये थोड़ा सा पेस्ट लेके तो इनको नगेट्स की शेप देंगे। ये देखिए, इसको इस तरह से करके तो आप चाहें तो इसको कोई भी शेप दे सकते हैं, चाहे आप चौकोर शेप दे लें, चाहे आप इस तरह की बेज़वी शेप दे लें।
आप कोई भी इसको शेप दे सकते हैं। ये देखिए, अब ये मेरे कुछ नगेट्स तैयार हुए हैं। तो अब इसको मैं पहले इधर ये मैदा लिया मैंने कुछ, इस मैदे में डिप करूँगी और फिर इसके बाद मैं इसको अंडे में डिप करूँगी। ये मेरे पास अंडा है, इसको अंडे में डिप करने के बाद अब मैं इसको ब्रेड क्रम्स के अंदर डिप करूँगी। ये देखिए इस तरह से। अब मैं इसको इस तरह से इसमें करके तो इसको मैं वापस इधर रख देती हूँ। इसी तरह से ये दूसरा भी ऐसे ही करेंगे। पहले इसको मैदा लगाएंगे और फिर इसके बाद इसको अंडे में डिप करेंगे और फिर इसको हम मैदे में डिप करेंगे। ये मैदे में डिप कर लिया, अब अंडे में, और इसके बाद हम ब्रेड क्रम्स में करेंगे। और इसी तरह से हम सारे नगेट्स जो हैं वो रेडी कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इनको फ्राई कर लेंगे। अब ये हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं इसके अंदर ये अपने नगेट्स रख देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल चूँकि काफ़ी ज़्यादा गर्म था इसलिए मैंने इसका फ्लेम लो कर दिया। लीजिए व्यूअर्स, ये हमारे नगेट्स बन के रेडी हो। ये लीजिए, ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं और बहुत ही लजीज बने हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये पसंद आएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।